भाई साहब वो ये आप सामने दूध की जुबान बाती मुनकर है उसको जहर की जुबान मरा हुआ नहीं है बहन जी, ये जिंदा है, ये जिंदा है। ये 2 मुंह वाला सांप है, 6 महीने के बाद ये मुंह चेंज करता है। इसका क्या नाम है भाई? ये लुंडी इसको बोलते हैं, लुंडी। हाँ लुंडिया बोलते हैं। दूसरा ये कोबरा है। ये कोबरा है। हाँ बात कर ले तू, काले पीले कोबरे से क्या नहीं अभी इसका मुंह में पकड़ सकता हूँ। ये तो भाई लोगों अस्सलाम वालेकुम, ये अलग ब्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। अभी हमने ट्रैकिंग स्टार्ट किया है, ये ग्रुप है हमारा। अभी हम जा रहे हैं ट्रैकिंग पर और आपके साथ शेयर करते हैं रास्ते की खूबसूरती। भाई लोगों मैं कोशिश करूँगा, इधर बहुत ज़्यादा फैमिलीज है, फिर भी मैं हम जो रास्ता है ट्रैकिंग का ये उधर से हमने शुरू किया, इधर से आबशार है और इधर हम नीचे आ रहे हैं। भाई लोगों ये रास्ता है, ये आबशार है और इधर हम आहिस्ता आहिस्ता हमारी बॉयज़ की टीम भी जा रही है और हम भी पीछे पीछे जा रहे हैं। रास्ता इंतहाई खूबसूरत है, इतना मुश्किल नहीं है। जो बिगनर्स है, जिसने ट्रैकिंग नहीं की और उसकी शुरुआत है, तो उसके लिए ये ज़बरदस्त एक ऑप्शन है। भाई लोग इंतहाई खूबसूरत ट्रैक है और इंतहाई इजी भी है। इस तरफ आबशार है और ये रास्ता है, लोग जा रहे हैं। भाई लोग ये जो हमारा सबसे पीछे बॉय आ रहा है भाई, तो वो तका हुआ है, इसलिए वो रास्ते भी इंजॉय कर रहे हैं। साथ साथ में साइड पे जंगल भी है, दरख्त भी है और ये नज़ारे और ऊपर बादल, सूरज, लेकिन गर्मी का नामो निशान भी नहीं है। बहुत ज़बरदस्त माहौल है इधर। भाई लोगों वो रास्ता किस तरह है? रास्ता बहुत खूबसूरत है और ये भी है कि आसान भी है, इतना मुश्किल भी नहीं है। भाई लोगों ये रास्ता बहुत ज़बरदस्त है और बहुत पीस है इधर, और इसकी सबसे अच्छी बात है कि लोग भी कम आ रहे हैं। तो अगर आप पीस के शौकीन हैं, शोर शराबे से दूर रहना चाहते हैं, तो ये सीन है। बाकी हम जो है ना इधर बॉयज से भी बात करेंगे कि मतलब रास्ता किस तरह है। भाईजान रास्ता किस तरह है? रास्ता बहुत ही खूबसूरत है और इंतहाई इजी है, इतना मुश्किल भी नहीं है। सही। तो भाईजान हम कब तक पहुँचे, कुछ पता है? यार मैंने रास्ते में एक बंदे से पूछा था, तो उसने कहा कि 10 मिनट का रास्ता है, लेकिन सही। मुझे ज़्यादा लग रहा है। आपका क्या ख्याल है? मुझे भी वैसे लग रहा है कि तकरीबन होगा कोई 10-15 मिनट इस तरह होगा। लेकिन कितना टाइम हुआ है? तकरीबन अभी हमारा हुआ है तकरीबन कुछ 8 मिनट हुआ है, लेकिन रास्ते में हम हाँ। तो अगर आधे घंटे का भी रास्ता होना तो हम जाएंगे, यही जज्बा होगा। बिल्कुल, हमारे बॉयज़ के जज्बे जो है ना वो बुलंद है, तो इसलिए वो सब जा रहे हैं, पीछे भी आगे भी। लेकिन अच्छी बात यह है कि मौसम बहुत ज़बरदस्त है और हमारा सफ़र आगे की तरफ जारी है। आबशार की तरफ आपको फिर दिखाते हैं। पहले वो मुझे ऐसा लग रहा है कि हम पहुंचने वाले हैं, क्योंकि तकरीबन 10 मिनट 12 मिनट ट्रैकिंग के बाद हम इधर पहुंचे हैं और ये व्यू आप चेक कर सकते हैं। हमारे बंदों की हालत, और ये हमारे बंदों की हालत, आप बॉयज़ की हालत चेक करें, बहुत थके हुए हैं, लेकिन फिर भी जो है ना सफ़र जारी है। हाँ ज़बरदस्त यही है, आबशार के आसार जो है ना वो नज़र आ रहे हैं। तो भाई लोगों बहुत मज़ा आया। ट्रैकिंग बहुत छोटी ट्रैक है, तकरीबन 10 से लेकर 12 मिनट की ट्रैक है और इजी भी है। मैं तो कह सकता हूँ कि मतलब जो बिगिनर्स है वो भी आ सकते हैं, जो बूढ़े पीछे हमारे पास मैं तो कह रहा हूँ कि फीमेल्स भी आ रही है, बूढ़े भी आ सकते हैं। इतना वो टफ नहीं है रास्ता, लेकिन बहुत आला जगह है, लेकिन रास्ता बहुत ज़बरदस्त है। और आबशार आपको अभी दिखाते हैं मेन चीज़ जिसके लिए हम आए हैं। भाई लोग वो फाइनली हम पहुंच चुके हैं और हमारा मिशन एकदम सोचना है। वेरी बॉयज, वेरी गुड, ओ नीचे भाई लोगों
ये आप दिखाओ, ये आप अबशार बहुत ज़बरदस्त अबशार है हमारा मक्का हुआ जैसे चीज़ लगी सो लगेगा। इस चीज़ में अगर आप पिक्चर निकालोगे तो कितना टिकट है इसमें तो वो बंदा कह रहा है कि 100 रुपए टिकट यार? ये आप चेक कर सकते हैं इधर अगर आपने है। एक अबशार ये और एक नीचे है। और एक इस तरफ भी ये भी अबशार है और आगे आप चेक कर सकते हैं बहुत ज़बरदस्त चीज़ है लेकिन सारे पैसे इसके हैं। झूले का टिकट लेते हैं लेकिन इससे हमने अपने भाई लोगों इस अबशार के बाद हमारा जो सफ़र है वो दूसरी अबशार की तरफ है और ये बॉयज़ है, ये आप चेक कर सकते हैं कुछ ढके हुए कुछ जैसी है। तो अभी हम जा रहे हैं ऊपर, ये रास्ता है, ये अबशार है और ये हम है और अभी हम जा रहे हैं। आए हाय ये व्यू इधर से भाई लोग आप चेक कर सकते हैं। ये रास्ता है वो उधर से हम आ गए इधर और अब इसके नीचे इस तरफ जाएंगे। यार क्या कमाल का मौसम है भाई लोग इधर। ये भाई लोग इधर कुछ लोग नहा भी रहे और ये आप चेक कर सकते हैं ये भाई लोगों। तो आज का ब्लॉग यहीं पर ख़त्म करते हैं। हमारा तो मिशन जो है ना वो पूरा हो गया है क्योंकि सारे पैसे इस सीन के जो अबशार आ रहा है बहुत ज़बरदस्त सीन है। तो चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।